हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक लैंप को दो जगह से कैसे कंट्रोल करते हैं। तो आइए चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि टू वे स्विच है। टू वे स्विच में ऐसे 3 टर्मिनल होते हैं। ये 2 टू वे स्विच है। ये 2 टू वे स्विच बना लेते हैं हम लोग, L1 L2 और ये होता है कॉमन। सेम इधर भी L1 L2 और ये होता है कॉमन। ये हम लोगों ने इधर लैंप बना लेते हैं। ये लैंप का सिंबल है, लैंप बना लेते हैं। ये हमारा टू वे स्विच। अभी हम लोग क्या करेंगे, L1 से L1 को लूप कर देंगे और L2 को L2 से लूप कर देंगे। अभी हम लोग क्या करेंगे, ये जो कॉमन का टर्मिनल है इसमें हम लोग फेज दे देंगे। एक फेज कॉमन के टर्मिनल में दे दिए और इधर का जो कॉमन का टर्मिनल होता है वो हम लोग उठा के कॉमन से लैंप में दे देते हैं और लैंप को न्यूट्रल डायरेक्ट दे देते हैं। ये हमारा हो गया न्यूट्रल। ये न्यूट्रल हम लोग डायरेक्ट दे देते हैं। अब ये हमारा हो गया, एक लैंप को दो जगह से हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। स्टेयरकेस वायरिंग में भी ऐसे ही यूज करते हैं इसको। एक लैंप को दो जगह से, अगर हम लोग इधर से ऑन करते हैं तो वो इधर के थ्रू ये लैंप चालू हो जाएगा। फिर यहाँ से जाके इसको बंद करते हैं तो ये बंद हो जाएगा। फिर इधर से आके चालू करते हैं तो ये चालू हो जाएगा। ऐसे होते हैं। ये 2 टू वे स्विच लगे होते हैं। ये 2 टू वे स्विच चाहिए हमको। अभी हम लोग बात करेंगे कि एक लैंप को 3 अलग अलग जगह से कैसे कंट्रोल करते हैं। तो ये तो हम लोगों ने सीख लिया। अभी 1 लैंप कंट्रोल 3 प्लेस। अभी हम लोग बात करेंगे एक लैंप को 3 जगह से कैसे कंट्रोल करते हैं। अभी हम लोग समझ लेते हैं। एक लैंप बना लेते हैं, सिंपल भाषा में हम लोग समझेंगे। ये एक लैंप बना लेते हैं। ये लैंप, इसमें हम लोग क्या करेंगे, इंटरमीडिएट स्विच लगाएंगे। इंटरमीडिएट स्विच अंदर से ऐसे कनेक्शन होता है इंटरमीडिएट का, और 2 हम लोग टू वे लेंगे। ये 2 टू वे हो गया। इंटरमीडिएट स्विच के बारे में हम लोग जान लेते हैं। ये ऐसे 4 टर्मिनल्स होते हैं। ये इंटरनली कनेक्ट होते हैं। ये हम लोग को कनेक्ट करने की जरूरत नहीं है। L1 L2 L3 L4 टू वे का तो हम लोगों ने समझ लिया। L1 कॉमन L2। ऐसे ये इंटरमीडिएट स्विच है। इसको हम लोग इंटरमीडिएट स्विच ये हो गया। अभी ये बना लेते हैं हम लोग अच्छे से एक एक। अभी इसकी वायरिंग हम लोग कैसे करेंगे, ये सेम हम लोग कॉमन में इधर फेस देंगे। यहां से एक लूप कर देंगे इसको, इंटरमीडिएट को L1 L2 को इंटरमीडिएट के L1 और L3 में लूप कर दिए। अभी जो हमारा L2 और L3 बचा है ये दूसरे टू वे स्विच के L1 में, और L4 जो बचा है ये दूसरे टू वे स्विच के L2 में कनेक्ट करेंगे। अभी यहां से जो हमारा आएगा एक फेज, वो कॉमन वायर निकल के चला जाएगा लैंप में। न्यूट्रल डायरेक्ट दे देंगे। ये हमारा हो गया न्यूट्रल। ये न्यूट्रल डायरेक्ट हो गया। अभी इन केस में हम लोग इधर से भी इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं, इधर से भी ऑन ऑफ कर सकते हैं, इधर से भी ऑन ऑफ कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल ड्राइंग है ये। अगर हम लोग को और 4 जगह से ये करना हो, इसको ऑपरेट करना हो, 5 जगह से करना हो, 6 जगह से करना हो, 7 जगह से करना हो, जितनी जगह से भी हम लोग कंट्रोल करना हो, इंटरमीडिएट स्विच हम लोग बढ़ाते जाएंगे। स्टार्टिंग और एंड में हम लोग को टू वे स्विच लगाना पड़ेगा। ये टू वे स्विच है, आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। ये टू वे स्विच है। ये ज्यादातर से यूज होता है, जैसे हॉल हो गया ये और स्टेयरकेस हो गया, वो ज्यादातर से उधर यूज होता है। ओके दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए। अगर इस टॉपिक पे अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपका रिप्लाई दूंगा। थैंक यू।